सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों हमारे चैनल को और आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को कीजिए प्रेस। बैक दोस्तों, स्वागत है फिर से एक बार आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों ये है महिंद्रा की गस्टो। और दोस्तों आज हम लोग इसके स्टीयरिंग के जो कॉन्सेप्ट है दोस्तों वो चेंज करने वाले हैं। तो दोस्तों उसके लिए दोस्तों ये मुझे फ्रंट मडगार्ड वगैरह ये सब दोस्तों जैसा दोस्तों गए टाइम मैंने ओपन किया था ऑयल सील के लिए, वैसा ही सेम दोस्तों अभी इस कंडीशन में इसका सब उतारना है दोस्तों। और दोस्तों ये फ्रंट पैनल वगैरह सब दोस्तों, ये हैंडल वगैरह टोटल दोस्तों सब कुछ फटाफट से खोल के ले लेंगे दोस्तों और चेंज करते हैं इसका कॉन्सेप्ट। दोस्तों कॉन्सेप्ट डालने की प्रोसेसिंग मैं आपको फुल बताऊंगा दोस्तों, वीडियो में बने रहे लास्ट एंड तक। और दोस्तों कोई भी इश्यू हो कॉन्सेप्ट के बारे में तो दोस्तों नीचे बिंदास अपना कमेंट बॉक्स है, कमेंट बॉक्स में कुछ भी कमेंट कीजिए दोस्तों। और दोस्तों अब मैं इसका इग्निशन ऑन करता हूँ और इसके दोस्तों इंडिकेटर्स देखिए ब्लिंक नहीं कर रहे, बैटरी वगैरह रन है दोस्तों, हॉर्न भी नहीं बज रहा दोस्तों। तो दोस्तों ये क्या माजरा है वो भी हमें देखना है दोस्तों। गाड़ी सेल्फ तो ले रही है, ये देखिए दोस्तों, गाड़ी स्टार्ट भी हो रही है अच्छे से, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों इसका मैं स्पेशल वीडियो बनाऊंगा। सबसे पहले कॉन्सेप्ट का काम करके ले लेते और देखते इसका प्रॉब्लम भी क्या है, सब फाइंड आउट करेंगे आज। वीडियो में लास्ट तक एंड तक बने रहिए। दोस्तों देख सकते हैं इसका जो पूरा फोर्क है वो दोस्तों मैंने बाहर ले लिया है। अभी दोस्तों सिंपली दोस्तों यहाँ पे सब ग्रीसिंग करेंगे। और ये जो जितने भी दोस्तों वाटियाँ है यानी कि ये इसके अंदर में दोस्तों नीचे में यहाँ एक लगती है, ये दोस्तों सारे निकालेंगे। ये न्यू मार के ले लेता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ फिटिंग करते वक्त कि इसके बॉल्स वगैरह जो है वो कैसे लगाते हैं। तो दोस्तों फटाफट से पहले सब कुछ मार के ले लेता हूँ और बाद में देख सकते हैं कॉन्सेप्ट जो है दोस्तों हमारे ये जो बॉल बेरिंग है तो दोस्तों बैठ चुका है। और अभी दोस्तों हमारा फोर्क भी दोस्तों रेडी हो चुका है। तो दोस्तों फटाफट से इसे असेंबल करके ले लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये हमें सबसे पहले लगाना है और इसके ऊपर दोस्तों एक वॉशर आता है और एक छोटा नट आता है दोस्तों, ये देखिए 32 नंबर का। फटाफट से ये सब कुछ असेंबल करके ले लेते हैं और बाकी का तो दोस्तों फिर फिट होने के बाद मैं आपको फिटिंग करते हुए बताऊंगा। पहले क्या क्या कैसे लगाना है, पहले ये स्टेप बाय स्टेप दोस्तों लगा लेते हैं। हमारी जो दोस्तों स्कूटर है वो दोस्तों रेडी हो चुकी है। अभी दोस्तों इसके कॉन्सेप्ट जो है मैंने कंप्लीट यहाँ पे कर दिए। ये दोस्तों दोनों नट्स को टाइट कर दिया है दोस्तों। हमें इसे इतना टाइट करना है कि दोस्तों ये जो है ये फ्री चले दोस्तों, ये देख रहे हैं ये ऐसे फ्री चले। ये अगर टाइट आ रहा है तो दोस्तों यहाँ से थोड़ा लूज करके एडजस्ट करें, वो हो जाएगा दोस्तों। और फाइनल में दोस्तों ये दोनों फोर्क को आगे की तरफ खींच के देखें कि कहीं यहाँ से आवाज़ तो नहीं आ रही, खटक नहीं की। अगर आवाज़ आ रही है तो दोस्तों थोड़ा टाइट कीजिए, ये एडजस्ट हो जाएगा। सो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए लाइक शेयर सब।